तो भाई आज है 31 तारीख और कल है 1 तारीख। कल से होगी दो शुरुआत। एक होगी मेरी कल से हर शॉर्ट्स पे वीडियो आने लग जाएंगी, उसको देखना, लाइक करना, अच्छे लगे तो कमेंट में भी बताना और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को। और कल से होगा मेरा 75 डे स्टार्ट फिर से, तो थोड़ी बहुत मुश्किलें आएंगी। इस बार मैंने जंक फूड की वजह से छोड़ दिया था, लेकिन इस बार भी बहुत जंक फूड होगा। हो सकता है कि जैसे बीच में दिवाली है, क्रिसमस, ये सब बहुत सारे त्यौहार हैं, न्यू ईयर भी है 75 डे के बीच में। पर जब देखेंगे लेकिन स्टार्ट करते हैं अब 75 डे आर्ट, क्योंकि ठंड भी आ चुकी है और सुबह बिल्कुल कोहरा होता है, बिल्कुल 18 डिग्री सेल्सियस होता है सुबह। बहुत मुश्किल होने वाली है, तो अब देखते हैं क्या होगा। और बाइक की सर्विस भी हो गई थी, तो 1-2 दिन पहले बाइक की सर्विस हो गई थी, तो मैं कल दिखाऊंगा कल वाले व्लॉग में बाइक कैसी लग रही है। उस पर स्टिकर, लैमिनेशन और सीट कवर लगने के बाद अच्छे से। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।